जदों कंपनी ने पूरा कब्जा कर लिया उदो फिर मंडी लग्या करू बंदियां दी मंडी। मंडी जो छांटिया करनगे कुड़िए तू आ जा, कुड़िए तू आ जा, बेबे तू जा, बेबे तू जा, मुंडा तू आ जा। असी मारे कदे भी मुकदे ना, हाए दी लम्मी है साड़ी कतार लोको। जिन्हां नूं असीं साडे कहिंदे आ साडे नहीं, आंडे किते कुड़कुड़ किते। आ जिहड़ा अडानी है इहने चोणां च जहाज दित्ता सी अपने मोदी साहब नूं। धरती पंजाब दी, मेहनत पंजाब दी, जमीन पंजाब दी, कौडियां दे पा लई होई है। आ जिहड़ा परचियां कटाउंदे ओ भरावो, सत समुंदरों पार टप जांदा है मुनाफा। सोनू कहा सी कहिंदे चौड़ियां सड़कां हुण तां मौजां लग जाणगियां। मौजां तां उदों लगदा जदों बठिंडे तों तुरदे चंडीगढ़ नूं राह च थां थां ते 18-18 किलोमीटर ते जेबां कटदे ने। के मोदी सुणदा पे उहनूं सुते पए मोदी नूं सुपने विच इंदिरा दिंदी है। इंदिरा कहिंदी तूं बहुत गलत कर रहे हैं। कहिंदा क्यों? कहिंदी पहिलां इहनां नाल मैं पंगा लिया सी, मैं छेड़िया सी, मैं सदा दी नींद सवारदी चंगी भली राज करदी सी, इहनां नूं ना छेड़। ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਘੋਲ ਜਿੱਤ ਲਿਆ, ਨਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਅਖਬਾਰ ਚ ਨਾ ਕਦੇ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਘੋਲ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਤ ਲਿਆ। ਭਲਾ ਕਿਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਘੋਲ ਜਿੱਤ ਲਿਆ? ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜੇ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਉਦੋਂ ਕਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਸੀ, 3-3 ਲਾਸ਼ਾਂ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਉੱਠਦੀਆਂ ਸੀ, ਕਰਜ਼ਾ ਗਲ ਗਲ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸੀ, ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਆਲਮ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬੇਸ਼ਾਬਾ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਹਾਹਾਕਾਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਮੱਚੀ ਵੀ ਸੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੀ, ਆਬੋ ਹਵਾ ਦੀ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹਾਹਾਕਾਰ ਮੱਚੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਖੇਤੀ ਕਿੱਤੇ ਨੂੰ ਇਹ ਸੰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸਾਨ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕੱਢਣ, ਇਹਦਾ ਲੜਾਈ ਆਪਣੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸੀ। ਪਰ ਉਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਚੀਸ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਈ? ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਵੀ ਦਲ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਸਾਨ ਆਪ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮਾਰ ਰਿਹਾ, ਆਪਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜੰਮਿਆਂ ਨੂੰ ਲੋਹੜੀਆਂ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੋਨੇ ਜੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰੋ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਆਹ ਮਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਦੁਖਾਂਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਭੈਣਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਨੌਜਵਾਨ ਉੱਠਦੇ ਨੇ, ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਸੁਣਦਾ ਕੋਈ। ਯਾਨੀ ਅਸੀਂ ਐਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਲੜਾਈ ਆਹ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਲੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਨੂੰ ਪਾਤਾ ਜਿਹੜਾ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਆਹ ਪੰਮੀ ਬਾਈ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ ਵੀ ਬਾਈ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸੀਨ ਦੇਖ ਕੇ ਆਈ। ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਉਬਲੇ ਕਿਉਂ ਨੇ? ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਸੀਖ ਭਰ ਖੜੇ ਕਰਤਾ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਆਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਤਾਏ ਪਏ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਤਾਏ ਪਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀਏ ਵੀ ਕਮਾਈਆਂ ਬਥੇਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਬਾਪ ਦੀ ਉਮਰ ਲੰਘ ਗਈ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਉਮਰ ਲੰਘ ਗਈ, ਸਾਡੀ ਉਮਰ ਲੰਘ ਗਈ, ਕਦੇ ਉਤਲਾ ਪੱਟ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕਦੇ ਨਾ ਘਰ ਵਾਲੀ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਨਾ ਆਪਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਹੋਈ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵਾਪਰ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ, ਜਾ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਹੱਥ ਪੱਲਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ, ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਉਦੋਂ ਸਾਡੀ ਬੇਬੇ, ਸਾਡੀ ਭੈਣ, ਸਾਡੀਆਂ ਜੀਵਨ ਸਾਥਣਾਂ ਉਦੋਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਰ ਕੇ ਕਣਕ ਵਾਹ ਕੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਜਾ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰ। ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਹੋਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਨਹੀਂ, ਆਂਡੇ ਕਿਤੇ ਕੁੜਕੁੜ ਕਿਤੇ, ਨਾਰਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਨਾਰਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ, ਫਾਇਦਾ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦਾ ਕਰਨਾ। 1,00,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਸਿਰ ਕਰਜ਼ਾ,
3 लाख करोड़ रुपया पंजाब सरकार दे सर कर्जा है, 1,000,000 करोड़ रुपया केंद्र सरकार दे सर कर्जा है। तो यह साड़ियाँ कमाइया गई किधर, बैंक बर्बाद हो गए, GDP डाउन हो गई, रुजगार है नहीं, कारपोरेट घराने के ढिड बड़े हो गए, पेट बड़े हो गए, उन्होंने मुनाफे बढ़ गए। यानी 2014 तो लैके 2019 तक अडानी की जायदाद है जी, वो 6 गुणा बढ़ गई, 6 गुणा अडानी की जायदाद। आ जड़ा अडानी है, इन्हें चोणा च जहाज दिता सी अपने मोदी साहब नू, मोदी साहब ने चोण जितद्या सारे नू 3 राज्यां दा दालां दा कंट्रैक्ट देता, सिंगापुर की कंपनी दे नाल उस कंट्रैक्ट दे विच्चों कल्ले 3 दालां दे कंट्रैक्ट दे विच्चों 1,95,000 करोड़ रुपया अडानी का मुनाफा होया एक सौदे चों। तो अवानी नू आ जिहड़ा जियो का सिम तुहाडे पाया होया तुसीं जिहड़ा 400 नू मिलदा हुण 600 नू करता, 1 घंटे का कहिंदे वी 90 करोड़ रुपया मुनाफा कल्ले अवानी का, 90 करोड़ रुपया 1 घंटे का। तो दिन का किन्ना बनता, तुसीं कैलकुलेशन कर लो भी 2200 करोड़ रुपया 1 दिन का कल्ले अवानी का मुनाफा 1 दिन का। तो 2200 करोड़ रुपया साढ़े गरीबों के घर के टिकन थां ही नहीं होना, मैं लगता तूड़ी वाले च नहीं टिकना, इन्ना पैसा बनता जल्द पुला मुनाफा जा के जरूर है। ये मोदी साहब ने सबर नहीं किया उन्ना मुनाफा खट के भी, हूँ इन्हों की निगाह कद दे दिया। जदों आ सड़क बन दिया कहते होंगे सी चा ना करो सड़कों का, ये सड़क नहीं दुकाना ने बड़िया दुकाना, आ दुकाना तो डांदियां ने बोरियां भर भर उधर न, ये जिहड़े इत्थे दफ्तर च बैठे ने सानू पता है ये कौन ने, ये उन्हां अडानिया अंबानिया के कंपनियों के कारपोरेट घराणियां के रिश्तेदार ने, उन्होंने ये धरती पंजाब की मेहनत पंजाब की जमीन पंजाब की कौडियां दे पा ली हुई है। आ जिहड़ा परचियां कटाउंदे हो प्रभो 7 समुंदरों पार टप जांदा है मुनाफा। सोनू कहा सी कहिंदे चौड़ियां सड़कां हुण तां मौजां लग जाणगियां, मौजां तां उदों लगदा जदों बठिंडे तों तुरदे चंडीगढ़ नूं रात थां थां ते 18-18 किलोमीटर ते जेबां कटदे ने। इह वड्डे मुनाफिआं खातर मोदी बना रहा सारा कुछ, इवें विद्या दा हाल होया, इवें सेहत सेवाओं दा हाल होया, इवें बिजली बोर्ड का हाल होना है, इवें पानिया का हाल होना है। हुण तां इत्थे तक गल आ गई भी जिन्नियां खाण पीण दीआं वस्तां ने सारियां कारपोरेट घराणियां दे हवाले करन जा रहे ने। खाण पीण दीआं वस्तां कित्थों पैदा हुंदीआं ने, सब तो वध ओह पंजाब चों पैदा हुंदीआं ने, पंजाब दी उपजाऊ चों पैदा जमीन चों पैदा हुंदीआं ने। हुण बाहरले मुल्क कह रहे ने, साडे बहुत सारे भरा कहिंदे ने भी प्रधान जी जे आपां 1 साल कणक बंद कर दिए इन्हां दे नक्क च दम आजूगा, सरकार तां आप कहिंदी है भी कणक बंद करो। तो सरकार ने फैसला की कर लिया कि बुरी हालत हो गई पंजाब दे किसानों की, किसानों नूं इह हालत चों कढ़ना चाहिए। इहदी खातर की पॉलिसी लिआंदी कि नवीं आर्थिक नीतियां की पॉलिसी लिआंदी भी इन्हां 2-2.5-5 एकड़ वालों को खेती नहीं हुंदी, हुण कंट्रैक्ट फार्मिंग होगी, हुण वड्डे फार्मां च खेती करिया करूगी, हुण कंपनियां खेती करनगियां, इस करके किसानों तो जमीन ले लो, उन्होंने ट्रैक्टर बेच के इस मशीनरी बेच के आपका कर्जा ला लेंगे, यह जमीना हुण इन्हां नूं लोड़ नहीं हुण ये जमीना दे विच आपदे दिहाड़ी करिया करनगे, वर्दी कंपनी की होगी, बेबे नूं तनखाह अड्ड मिलेगी, बापू नूं तनखाह अड्ड मिलेगी, मुंडे नूं तनखाह अड्ड मिलेगी, नूं नूं तनखाह अड्ड मिलेगी, हर हफ्ते तनखाह मिलिया करू, वर्दी कंपनी दिओ, जाके सैकल ते जाओ और वर्दी कंपनी की पाओ, वो कपड़े कढ़ो, सारा दिन कम करो, 7 दिन बाद तनखाह लो, लगता ना भी ए भी नज़ारा बच गया, ना रेह लिया ना स्प्रे लिया, पर हो की गया, सारी की सारी जमीन के उत्ते कंपनी का कब्जा हो। जो कंपनी ने पूरा कब्जा कर लिया उदों फिर मंडी लग्या करू, बंदियां दी मंडी, मंडी चो छांटिया करनगे, कुड़िए तू आ जा, कुड़िए तू आ जा, बेबे तू जा, बेबे तू जा, मुंडा तू आ जा, बोली होया करू, 100 चाहुंदे हो, 50 चाहुंदे हो, 30 चाहुंदे हो, अरे बैठे मक्खियां मारिया करांगे, उहनूं तो दिशा लाओ कि साडा श्रोमणी शहीद फांसी चढ़न तो पहला सानूं किहड़ा राह दर्शा गया सी, उस रस्ते की लोड़ है, उस संजीदगी की लोड़ है जिहदे हाथ दे विच पिस्तौल फड़ा के लोकां च प्रचारिया जा रहा है कि भगत सिंह एक कातल सी,
बिल्कुल गलत है। ये नहीं प्रचारिया जा रहा कि पांच दिनों के बिच उन्हें 15 किताबां पूरियां पढ़तियां सी ते जेल दे जीवन दे विच 65 किताबां उन्हें पढ़ियां ने थोड़े दिनों दे विच। 65 किताबां पढ़ने वाले दे हाथ से किताब नहीं कदे दिखाई हाकमां ने, पिस्तौल दिखाया। मनुखता नूं बहुत प्यार करन वाला सी साडा योधा जिहड़ा फांसी चुम्मण तो पहला भगत सिंह फोल्ड करके गया सी। सीना है उस मां दा, उस शहीद ने जो शब्द कहे ने अथरू आउंदे ने अखां चों, इह गल सुण के कि शहीद की मां नूं इक शहीद कह रहा है कि मां आ अपनी आखिरी मुलाकात है, मेरी फांसी चढ़न तो बाद तेरे अख च कोई इंजू नहीं आना चाहिए। कहो जी मां है जिहड़ी आखिरी समय ते यह शब्द अपने शहीद से सुन के मुड़ी होनी, ओनूं प्रणाम करदे आ, ओहदे कदमां नूं प्रणाम करदे आ, सलाम करदे आ, ओहदी सोच नूं सलाम करदे आ, ओहदी लैण नूं ओहदी लैण नूं अगे तुरना भरावो, कोल जित लांगे तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद। होए मैं भरम है साडियां कातलां नूं, असी होवांगे दो जां चार लोको, असी मारियां कदे भी मुकदे ना, होए दी लम्मी है साडी कतार लोको। किसे जने दा फेर शिंगार बनदा, ओ फुल अपना तन चिरवाए पल्ला, फेर किसे दे गले दा हार बनदा, ओ सुरमा अपना तन रगड़ाए पल्ला, फेर किसे दे नैना दी धार बनदा, इत्थे दौलत जगीरां दी लोड़ नहीं, सिर देण वाला सरदार बनदा, सिर देण वाला सरदार बनदा। परम सत्कार योग सतगुरां दी साजी अते नवाजी गुरु रूप गुरु खालसा साह संगत जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। दसवें पातशाह गुरु गोबिंद सिंह साहिब महाराज ने कहा है कि हक लैण वास्ते बहुत कुछ करना पैंदा, को किसी को राज न दे है जो ले है निज बल से ले है। सो आ हक लैण वास्ते असीं कोई वेले नहीं हैगे, असीं सरकारां दीआं मकान दे रहे हां, गोडा निवा रहे हां, जिवें साडीआं माईआं कहिंदीआं हुंदीआं ने घर बार छड के सारे जेड़े इत्थे बैठे आ के मोदी सुता पे उहनूं सुते पए मोदी नूं सुपने विच इंदिरा दिंदी है। इंदिरा कहिंदी तूं बहुत गलत कर रहे हैं। कहिंदा क्यों? कहिंदी पहला इहनां नाल मैं पंगा लिया सी, मैं छेड़िया सी, मैं सदा दी नींद सुलाती चंगी भली राज करदी सी, इहनां नूं ना छेड़, इह तां सप्पां दीआं सिल्लियां लताड़ के नोट चुकण वाले ने, भुखे भाणे रह के ਇਹ ਤੇਰੇ ਨਸਾਂ ਵਿੱਚ ਧੂਆਂ ਲਿਆ ਲੈਣਗੇ, ਤੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਮੂਹਰੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੰਨਣਾ ਪਊਗਾ। ਲਓ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਇੰਦਰਾ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬਰਿਆਲ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਤੋਂ, ਹੇ ਇਹ ਸੁਣੋ ਵੀ, ਉਹ ਸੁਪਨੇ ਚ ਮੋਦੀ ਤਾਈ ਮਿਲੀ ਇੰਦਰਾ, ਸੁਪਨੇ ਚ ਮੋਦੀ ਤਾਈ ਮਿਲੀ ਇੰਦਰਾ, ਕੋਠਾ ਪੰਗਾ ਕਾ ਤੋਂ ਲੈ ਲਿਆ ਨਰਿੰਦਰਾ, ਕੋਠਾ ਪੰਗਾ ਕਹਿੰਦੀ ਲੈ ਲਿਆ ਨਰਿੰਦਰਾ, ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੀ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੀ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਨਾ, ਜੱਟਾਂ ਅਤੇ ਜੱਟਾਂ ਨਾਲ ਪਾਈਏ ਵੈਰ ਨਾ, ਜੱਟਾਂ ਅਤੇ ਜੱਟਾਂ ਨਾਲ ਪਾਈਏ ਵੈਰ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਸੀ ਬਰੋਦੀਆਂ ਨੇ ਮੱਕੇ, ਤੂੰ ਐ ਮਹਿਫੂਜ ਤੂੰ ਐ ਮਹਿਫੂਜ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਤੂੰ ਐ ਮਹਿਫੂਜ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਅਜੇ ਸਤਵੰਤ ਤੇ ਬੇਅੰਤ ਬੜੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨੀ ਇਹ ਸੂਰੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨੀ ਇਹ ਸੂਰੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਬਿਨਾਂ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਝੋਕਦੇ ਸੁਣੋ,
मुड़ के ना आगे बिच चोक दे सुनो होर क्यों बधाउणा और क्यों बधाउणा कड़े तू कले सुनो और ना बधाई कड़े तू कले सुनो गोलियां जो ओना ने सी मैनू वंदियां गोलियां जो ओना ने सी मैनू वंदियां अज तक मोतियां होइयां ना ठंडियां अजे तक मोदिया होइयां ना ठंडियां सिखा बिना नहीं देश चलना सिखा बिना नहीं देश चलना तक दे गवंडी तक दे गवंडी नयान मलना तक दे गवंडी नयान मलना दुनिया च पैर जमाई बैठे ने दुनिया च पैर जमाई बैठे ने भारत नू सूर में बचाई बैठे ने भारत नू एहे ही बचाई बैठे ने अन्ने अगौदे तू उगाई जान दे अन्ने अगौदे ने अगाई जान दे खांदा ए मुल्क रोटी खाई जान दे खांदा ए मुल्क एनू खाई जान दे इन्हां दी कमाई दा भी मुल्ल मोल दे अंबानियां अड़ानियां दी यारी तोड़ दे मोदी अंबानियां अड़ानियां दी यारी तोड़ दे हुण बैठ के विचार कर ली तू आप हुण बैठ के विचार कर ली मेरा कहा अपने तू कन्न धर ली मेरा कहा अपने तू कन्न धर ली उतरांदा कहंदा घट पींदा खावंदा चंद परवाही बैठा सोची जावंदा चंद परवाही बैठा सोची जावंदा Yeah.